नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम दिखाएंगे आपको अनबॉक्सिंग और वर्किंग इंटेक्स की पावर बैंक जो ऑफ़र में हमने अमेज़ॉन से मंगवाई है। फेस्टिवल ऑफ़र चल रहा है। इसकी पहले तो देखते हैं इसमें बॉक्स में से पैकेट में क्या निकलता है। ये इसका बिल है, ये इसका बॉक्स है। इसकी पैकिंग तो इतनी सिक्योर नहीं की हुई है। इंटेक्स का ब्रांड है। रिव्यू तो इसके बढ़िया है, देखते हैं इसमें क्या है। ये है दोस्तों इंटेक्स की पावर बैंक 11,000 mAh का है कैपेसिटी इसका। इससे आप मोबाइल फ़ोन, MP4 MP3 प्लेयर, टैबलेट और डिजिटल कैमरा चार्ज कर सकते हैं। मॉडल है इसका ITPV11K और पीछे तो उसके कुछ खास नहीं लिखा हुआ है। इसमें क्या क्या है देखते हैं। इसमें दोस्तों एक तो माइक्रो USB है। इसको चार्ज करने के लिए आप अपने मोबाइल के चार्जर से भी चार्ज कर सकते हैं। और ये पावर बैंक है, देखने में तो हैवी है। ये लिखा हुआ है 5.2 वोल्ट 1 एम्पियर मैक्सिमम, और आउटपुट इसकी है 5 वोल्ट 1 एम्पियर एंड 2 पोर्ट हैं 5 वोल्ट 2.1 एम्पियर के। अब हम इसको लगा के देखते हैं। पहले तो ऑन करके देखते हैं ऐसे ही। वैसे चार्ज ही है ये तो। इसमें लाइट भी है, ये टॉर्च का काम भी आप ले सकते हो इससे। तो इस पे चार्जर लगा के भी देख लेते हैं हम। मेरी रिक्वेस्ट है कि जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर करें। दोस्तों जो इसकी चार्जिंग चल पड़ी है, फर्स्ट टाइम इसको थोड़ा चार्ज कर लेना चाहिए। फ्रेश है ये बैटरी। ये 2 पोर्ट हैं, इस पे लिखा हुआ है। ये दोनों 2.1 एम्पियर के हैं, इसके नीचे लिखा हुआ है। तो ये 1 एम्पियर का है। USB पोर्ट है, देखने में बढ़िया है। और इसकी देखेंगे बैकअप कितनी है, वो बाद में रिव्यू बताएंगे इसको। तो बढ़िया है दोस्तों। थैंक यू दोस्तों हमारा ये चैनल देखने के लिए। ये चैनल ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और लाइक और शेयर करें। थैंक यू।